हेलो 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 वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बना रही हूँ प्याज के पकौड़े। सिंपल सी रेसिपी। आटा लगाना है नॉर्मल सा, और फिर प्याज कट कर लो छोटी छोटी। 4 मसाले जो घर में होते हैं, धनिया, मिर्च और नमक, जीरा, हींग, ये डाल लीजिए आप उसमें। एंड देन आप अपने पराठों को, जैसे आलू के पराठे बनाते हैं ना, गोल गोल लोई बनाइए, उसको थोड़ा सा फैलाइए, उसमें प्याज भरिए, बेलिए और बेल के तवे पर डाल के सेक के खा लीजिए। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनते हैं। जिनको आमलेट खाने का मन करता है बट उनके घर में एग नहीं खाया जाता ना, वो ये पराठा ज़रूर बनाइए, आपको फील देगा ये एग का है। ये पराठे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं, चाय के साथ मस्त लगते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय।